101 थिंग्स टू डू इन इंडिया पार्ट 8। ऊटी की आइकॉनिक टॉय ट्रेन राइड का सफर नहीं किया तो क्या किया। ये ट्रेन आती है नीलगिरी माउंटेन रेलवे में, जो कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। ये ट्रेन चलती है ऊटी से मेट्टुपालयम के बीच, जिसमें टोटल 7 स्टेशन आते हैं, in which one of the famous station is Kunnur. During this journey, you will witness the amazing view of Nilgiri mountains, tea plantation and refreshing waterfalls. This train ride will cost you around 300 rupees. So why wait? Book now. मिलते हैं पार्ट 9 में।